हेलो दोस्तों, मेरा नाम है भाविक। आप देख रहे हैं चैनल टॉप ट्रेंड। और आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि आपका फ़ोन पानी में गिर गया है या बारिश में भीग जाता है तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, सही सुना आपने। अगर पानी में आपका फ़ोन भीग गया है तो आप फ़ोन को घर पे ही ठीक कर सकते हैं। तो वो कौन कौन से तरीके हैं, आइए देखते हैं। दोस्तों, अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से नीचे सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बाजू वाले बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले ऐसी मज़ेदार वीडियोज़ आप तुरंत देख पाएँ। अगर आपका फ़ोन पानी में भीग गया है तो आप घर पर ही कुछ साधारण टिप्स का उपयोग करके उसे फिर से चालू कर सकते हैं। यहाँ पे हमने जानकारी दी है कि पानी में फ़ोन गिरने के बाद आपको क्या क्या करना चाहिए और क्या नहीं। तो सबसे पहले देखें कि आपको क्या करना चाहिए। तो सबसे पहले स्टेप 1 कि आपको फ़ोन अगर पानी में गिर गया है तो फ़ोन को पहले पानी से निकालना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहले अपने फ़ोन को ऑफ़ कर दें, क्योंकि यदि फ़ोन ऑन है तो उसमें पानी चला गया है तो शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। फ़ोन ऑफ़ है या ऑन है उसके किसी भी बटन का उपयोग ना करें। स्टेप 2, फ़ोन को ऑफ़ करने के बाद उसके अंदर जो भी मौजूद सिम कार्ड है, उसका बैटरी है, उसका मेमोरी कार्ड को बाहर निकाल दें। यदि आपका फ़ोन में बैटरी नॉन रिमूवेबल है तो उसको निकालने की कोई ज़रूरत नहीं, वो वैसे ही रहेगा। अगर आपका फ़ोन में बैटरी रिमूवेबल है तो उसको निकाल दें। अगर आपके फ़ोन में नॉन रिमूवेबल बैटरी है तो बैटरी निकाल कर ऑफ़ करने का विकल्प खत्म हो जाएगा। ऐसे में पावर बटन से फ़ोन को बंद करना ज़्यादा ज़रूरी है। नॉन रिमूवेबल बैटरी के कारण शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। फ़ोन की एसेसरीज़ को अलग करने के बाद उसके सभी पार्ट्स को सुखाना ज़रूरी है। इसके लिए आप पेपर नैपकिन या तौलिए का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इसकी तरह से आप फ़ोन को पूरी तरह से अच्छे से साफ़ कर दें और ताकि उसके आसपास का जितना भी पानी है उसको आप सोख सकते हैं। इसके बाद आप सभी के घर में चावल तो उपलब्ध होगा, तो सबसे सरल तरीका यही है कि फ़ोन को सूखे चावल में दबा कर रखिए। जी, मैं कह रहा हूँ कि सूखे चावल में, पके हुए चावल नहीं, सिर्फ सूखे चावल में दबा कर रख दीजिए। चावल तीव्र गति से नमी को सोखता है। इसके लिए आप सिलिका जेल का भी उपयोग कर सकते हैं, लेकिन सिलिका जेल आप तौर पे हमारे घर पे उपलब्ध नहीं होता। तो आप सूखे चावल का सबसे बढ़िया बेस्ट आइडिया है, उसमें आप दबा कर रख सकते हैं तो पानी तुरंत सूख जाएगा। फ़ोन को सूखने के लिए आप 24 से 48 घंटे तक आप चावल में रख सकते हैं और फ़ोन को पूरी तरह से सूखने के बाद ही बाहर निकालें और फिर उसको ऑन करने की कोशिश करें। यदि आपका फ़ोन ऑन हो जाता है तो उसमें आपके फ़ोन का डिस्प्ले या फ़ोन के सारे दूसरे बटन्स भी आप फिर से एक बार चेक करके देख लें कि फ़ोन ठीक तरह से ऑन हुआ है या नहीं। उसके बाद अगर आपका फ़ोन ऑन नहीं हो रहा है तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप उसको चार्जिंग में लगा दें, शायद उसकी बैटरी भी डाउन हो चुकी होगी। तो आप फ़ोन को चार्जिंग में लगाइए और अगर किंतु चार्ज भी नहीं हो रहा है तो फ़ोन की बैटरी डैमेज हो चुकी है या फिर फ़ोन का जो चार्जिंग का सर्किट है वो डैमेज हो चुका है। तो इसके लिए आपको नज़दीकी सर्विस सेंटर में जाके रिपेयर करना होगा। अगर आपका फ़ोन पानी में गिर जाए तो क्या नहीं करना चाहिए, तो आपको तुरंत फ़ोन को चालू नहीं करना चाहिए। यदि आपको फ़ोन का कोई पार्ट भीग चुका है तो उसको आप जल्दी से उसको खोलने की या फिर उसको अपनी तरह से ओपन करने की कोशिश ना करें। ऐसा होने पे शायद बैटरी फट भी सकती है, तो आप ऐसा ना करें। और उसके बाद भीगे हुए फ़ोन को गलती से भी हेयर ड्रायर से सुखाने की कोशिश ना करें, क्योंकि ड्रायर बहुत ज़्यादा गर्म हवा फेंकता है और जिसके कारण फ़ोन का सर्किट बिगड़ सकता है। हेडफोन जैक और फ़ोन के USB पोर्ट का इस्तेमाल तब तक ना करें जब तक फ़ोन पूरी तरह से सूख ना गया हो। इनका इस्तेमाल करने से नमी का फ़ोन इंटरनल पार्ट्स में भी पहुंचने का खतरा बढ़ जाता है। तो आई होप ये टिप्स आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो अगर आपके पास और कोई सुझाव हो और कोई आइडिया हो तो कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएं। और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बाजू वाले बेल आइकन को दबाएं और ज़्यादातर वीडियो को नीचे लाइक करना ना भूलें। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।